Welcome to VLearn. This is session 3 of discrete mains. So in today's session, we are going to discuss about propositional logic. So under this, first of all, we are going to discuss what is propositional logic, then example of some propositional logic sentences, then we are going to discuss WFF, that is well-formed formula. After that, we are going to discuss a BNF grammar of sentences in propositional logic, then some terms related to the propositional logic, then truth tables. After that, we are going to discuss the models of complex sentences. Then after that, we are going to discuss the inference rules. After discussing the inference rules, we are going to discuss some sound rules of inference, then proving things, and at last we are going to discuss Horn sentences. So first of all, let us discuss about propositional logic. So logical constants. सबसे पहले जब भी हम propositional logic की बात करते हैं तो वहाँ पर हम truth values की बात करते हैं. That means कोई भी जो logical statement होगी उसकी truth value कुछ हम decide करेंगे. Either it can be true or false. किसी भी statement के लिए हम दो truth values assign कर सकते हैं, या true होगा या false होगा. So now we use some symbols for the propositions. So here it is, that is propositional symbols. Propositional symbols में हम capital letters का हम यहाँ पर use करते हैं. Like you can see here P, Q, S and so on. कोई भी आप letter यहाँ पर use कर सकते हो किसी भी proposition को represent करने के लिए. After that, sentences are combined by connectives. यहाँ पर जो हमारे sentences हैं, propositions हैं, उनको हम connectives की help से connect करते हैं. So basically there are 5 types of connectives. यहाँ पर 5 types के connectives होते हैं. Like the first one is conjunction. As you can see here, conjunction को हम इस sign से यहाँ पर represent करते हैं. जैसा कि हम देख सकते हैं, in the first part, conjunction को हम बोलते हैं and. So it shows the multiplication operation. Similarly, after that, we have disjunction. Disjunction को just reverse way में हम represent करते हैं. It means or. यहाँ पर plus operation represent करते हैं हम. After that comes the implies. That means implication. और इसको हम conditional operation भी बोलते हैं. After that, we have biconditional operation. Biconditional में double-sided arrows हम use करते हैं. And at last, we have negation. Negation को हम not से भी डिनोट करते हैं. After that comes the literals. Literals क्या होते हैं? Literals वो atomic sentences होते हैं, values होती हैं जिन पर भी कि हम कोई operation perform करते हैं. Now here are some examples of PL sentences. So as you can see here, the first one is P means it is hot. यहाँ पर जो हमारा P statement है उसका मतलब है that it is hot. Then Q means it is humid. Similarly, R means it is raining. Q का मतलब है it is humid और R का मतलब है it is raining. अब यहाँ पर हमें एक sentence create करना है इन तीनों का use करके. तो हम use कर सकते हैं P conjunction Q, then conditional R. That means conjunction को हम and से represent करते हैं, इसलिए हमने क्या लिखा, if it is hot and humid. That means P denote कर रहा था hot को. So if it is hot and humid, then it is raining. ये जो then वाली condition आई है, if and then, ये आई है हमारी conditional operator की वजह से जो हमने use किया है P conjunction Q then conditional R. इसकी वजह से हमने यहाँ पर if और then की condition को use किया है. Similarly, Q conditional P अगर हम use करते हैं, then the condition is going to be if it is humid, then it is hot. Now, in the better way, we can represent it in the following manner, like hot equals to it is hot, then humid equals to it is humid, and similarly raining is equals to it is raining. ये different ways हैं, आप किसी भी way के through किसी भी statement को represent कर सकते हैं. It depends on your choice. आप यहाँ पर variables का name भी ले सकते थे या एक सिंपल वर्ड ले सकते हैं किसी भी स्टेटमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए. नाउ हेयर वी आर गोइंग टू डिस्कस द प्रोपोजिशनल लॉजिक.
So a simple language useful for showing key ideas and definitions. Propositional logic क्या है? ये एक simple language होती है जिसकी help से हम ideas को या definitions को यहाँ पर easily represent कर सकते हैं. So user defines a set of propositional symbols like P and Q. यहाँ पर जो user है वो कुछ propositional symbols का use करके किसी भी information को यहाँ पर represent करता है. जो यहाँ पर प्रोपोजिशनल सिंबल्स हम यूज़ करेंगे वो पी क्यू आर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज यूजर डिफाइंस द सिमेंटिक्स ऑफ ईच प्रोपोजिशनल सिंबल. यहाँ पर जो यूज़र है वो यहाँ पर हर एक प्रोपोजिशनल सिंबल के लिए कुछ सिमेंटिक्स डिफाइन करता है, कुछ रूल डिफाइन करता है. लाइक यू कैन सी हियर P means it is hot. यहाँ पर P से हमने denote किया है एक sentence, एक statement like it is hot. Q से denote किया है it is humid. Then R means it is raining. Now let us discuss WFF. That means well-formed formula. So a sentence is a well-formed formula if it is defined as follows. कोई भी जो सेंटेंस है उसको हम वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला तभी बोल सकते हैं जब वो कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करेगा. सो हेयर आर द कंडीशंस. द फर्स्ट वन इज अ सिंबल इज ए सेंटेंस. कोई भी जो हम सिंबल यूज करेंगे वो एक वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला होगा, एक सेंटेंस होगा. देन इफ एस इज अ सेंटेंस देन नेगेशन एस इज ऑल्सो ए सेंटेंस. अगर कोई एक एस है हमारे पास स्टेटमेंट, वो सेंटेंस है या वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला है, तो नेगेशन एस भी क्या होगा, वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला होगा. सिमिलरली इफ एस इज अ सेंटेंस देन एस विद इन ब्रैकेट्स इज ए सेंटेंस. अगर कोई ऐसे एक स्टेटमेंट है वो सिंपल हमने रिप्रेजेंट किया है, ब्रैकेट्स का यूज नहीं किया है, वो एक सेंटेंस है, तो अगर उसे हम विद इन ब्रैकेट्स भी रिप्रेजेंट करेंगे तब भी वो एक सेंटेंस होगा, एक वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला होगा. द नेक्स्ट कंडीशन इज इफ एस एंड टी आर सेंटेंसेस then S disjunction T, S conjunction T, then S conditional T and S biconditional T are sentences. Means S और T अगर individual sentences हैं, well formed formula हैं, तो अगर उनके ऊपर हम कोई भी operation perform करते हैं like conjunction operation, disjunction operation, conditional operation और biconditional operation, कोई भी operation हम perform करते हैं तो वो तब भी well formed formula होगा, उनका जो आउटपुट होगा वो भी वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला होगा. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज अ सेंटेंस रिजल्ट्स फ्रॉम ए फाइनाइट नंबर ऑफ एप्लीकेशंस ऑफ द अबव रूल्स. अब जो कोई भी यहाँ पर सेंटेंस आएगा वो जो हमने अबव रूल्स डिफाइन किए हैं उनके कॉम्बिनेशन से कोई भी जो सेंटेंस जनरेट होगा वो भी क्या होगा, वेल फॉर्म्ड फॉर्मूला होगा. नाउ लेट अस डिस्कस अ बी एन एफ ग्रामर ऑफ सेंटेंसेज इन प्रोपोजिशनल लॉजिक. यहाँ पर क्या है, हमने डिफरेंट डिफरेंट ग्रामर्स यूज़ किए हैं, रिप्रेजेंटेशंस यूज़ किए हैं किसी भी सिंबल को, किसी भी सेंटेंस को रिप्रेजेंट करने के लिए. लाइक हेयर एस डिनोट्स अ सेंटेंस विद इन द एंगुलर ब्रैकेट्स. सो सेंटेंस जो होते हैं वो क्या हो सकते हैं, हमारे एटॉमिक सेंटेंसेस भी हो सकते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस भी हो सकते हैं. तो एटॉमिक सेंटेंसेस क्या हैं, एटॉमिक सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं जिनको हम फर्दर पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते. लाइक अगर हम एग्जांपल लें लाइक राम इज गोइंग टू दिल्ली, सो दिस इज ए एटॉमिक सेंटेंस. इसको हम फर्दर मीनिंगफुल सेंटेंसेस में ब्रेक नहीं कर सकते. ब्रेक का मतलब है यहाँ पर जो सेंटेंस को हम ब्रेक करेंगे अगर वो मल्टीपल पार्ट्स में डिवाइड होता है तो उसका जो सब पार्ट्स हैं उनका भी कोई प्रॉपर मीनिंग होना चाहिए. सिमिलरली अगर हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की बात करें, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस इज अ सेंटेंस विच कैन बी ब्रोकन इंटू सम सिंपलर सेंटेंसेज, सम सिंपलर मीनिंगफुल सेंटेंसेज. कोई भी एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस अगर उसको हम सब पार्ट्स में डिवाइड करें और सब पार्ट्स का एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है देन सच अ सेंटेंस इज कॉल्ड अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस. लाइक राम इज गोइंग टू दिल्ली एंड इट इज रेनिंग हैविली. अब इस सेंटेंस को अगर हम दो पार्ट्स में डिवाइड करें तो दो सेंटेंसेज हमारे बन सकते हैं, राम इज गोइंग टू दिल्ली एंड इट इज रेनिंग हैविली. तो यहाँ पर दोनों का ही एक प्रॉपर मीनिंग है, दे कैन स्टैंड ऑन देयर अलोन, सो दिस इज ए कॉम्प्लेक्स सेंटेंस. नाउ लेट अस डिस्कस द ट्रूथ वैल्यूज ऑफ एटॉमिक सेंटेंसेज. जो भी हमारे एटॉमिक सेंटेंसेज होते हैं उनकी कुछ ट्रूथ वैल्यूज होती हैं. एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इट, हमने ये डिस्कस किया था, कोई भी जो सेंटेंस होगा, स्टेटमेंट होगी, उसकी कुछ ट्रूथ वैल्यू होगी, आइदर इट इज ट्रू और
फॉल्स। तो यहाँ पर जो एटॉमिक सेंटेंस हैं उसकी भी या तो हम ट्रू वैल्यू असाइन कर सकते हैं या फॉल्स। नाउ सिमिलरली द कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेज, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेज जो हम क्रिएट करते हैं वो हम कनेक्टिव्स का हेल्प कनेक्टिव्स की हेल्प से करते हैं। जो हमारे कनेक्टिव्स हैं वो हो सकते हैं कंजंक्शन, डिसजंक्शन, इम्प्लीकेशन एंड बाई कंडीशनल। हमारे जितने भी ये कनेक्टिव्स हैं इनकी हेल्प से हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को क्रिएट करते हैं। नाउ इन दिस टॉपिक हेयर वी आर गोइंग टू डिस्कस सम टर्म्स विच आर रिलेटेड टू द लॉजिक। सो द फर्स्ट वन हेयर इज द मीनिंग और सेमेंटिक्स ऑफ ए सेंटेंस डिटरमाइंस इट्स इंटरप्रिटेशन। कोई भी जो सेंटेंस है उसके जो रूल्स हैं जो हमने सिमेंटिक्स यूज किए हैं वो उसके इंटरप्रिटेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। किस वे में हमने किस इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट किया है उसको शो करते हैं। सो गिवन द ट्रूथ वैल्यूज ऑफ ऑल सिंबल्स इन ए सेंटेंस इट कैन बी इवेल्यूएटेड टू डिटरमाइन इट्स ट्रूथ वैल्यू। दैट मीन्स कोई भी जो सिंबल है उसकी हेल्प से हम किसी भी सेंटेंस की ट्रूथ वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हैं। लाइक अगर कंजंक्शन है या डिसजंक्शन है उसकी हेल्प से हम ट्रूथ वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी स्टेटमेंट की वैल्यू या तो ट्रू होगी या फॉल्स होगी। नाउ द नेक्स्ट थिंग हेयर इज अ मॉडल फॉर अ के बी इज अ पॉसिबल वर्ल्ड। सो हेयर इन विच ईच सेंटेंस इन द के बी इज ट्रू। यहाँ पर क्या है, कोई भी जो हम मॉडल यूज करेंगे पॉसिबल वर्ल्ड मीन्स कोई भी आप कहीं से भी कोई भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, रियल वर्ल्ड से कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं, कोई भी प्रोपोजिशनल स्टेटमेंट ले सकते हैं, हम सिम्बल्स का यूज कर सकते हैं। तो जो भी हम सेंटेंस क्रिएट करेंगे उसकी वैल्यू या तो ट्रू होगी या फॉल्स होगी, उसकी कोई ना कोई ट्रूथ वैल्यू जरूर होगी। नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट अ वैलिड सेंटेंस और टोटोलॉजी। वैलिड सेंटेंस और टोटोलॉजी क्या होता है, कोई भी स्टेटमेंट जिसमें जो हमेशा ट्रू होगी उसको हम बोलते हैं टोटोलॉजी। सो एज यू कैन सी हियर अ वैलिड सेंटेंस और टोटोलॉजी इज अ सेंटेंस दैट इज ट्रू अंडर ऑल इंटरप्रिटेशंस नो मैटर व्हाट द वर्ड इज एक्चुअली लाइक और हाउ द सेमेंटिक्स आर डिफाइंड। एग्जाम्पल इट इज़ रेनिंग और इट इज़ नॉट रेनिंग। कोई भी जो वैलिड सेंटेंस है या टोटोलॉजी है उसमें क्या होता है, टोटोलॉजी में सारी कंडीशंस ट्रू होती हैं। दैट मीन्स जो हमारा आउटपुट कॉलम होगा किसी भी ट्रुथ टेबल में उसमें क्या होगा, सारी वैल्यूज ट्रू होंगी। सिमिलरली एन इनकंसिस्टेंट सेंटेंस और कॉन्ट्राडिक्शन इज अ सेंटेंस दैट इज फॉल्स अंडर ऑल इंटरप्रिटेशंस। कोई भी ऐसी कंडीशन, कोई भी ऐसी स्टेटमेंट जिसमें जो हर कंडीशन में फॉल्स रहेगी, हर सिचुएशन में फॉल्स रहेगी, उसका आउटपुट फॉल्स आएगा, उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्शन। नाउ पी इंटेल्स क्यू, इसको हम इस तरीके से लिखते हैं, लाइक यू कैन सी हियर पी देन अ पैरेलल सिंबल इक्वल्स टू क्यू। सो इट मीन्स दैट व्हेन एवर पी इज ट्रू सो इज क्यू। मतलब अगर पी ट्रू होगा तब क्यू भी ट्रू होगा। सो इन अदर वर्ड्स ऑल मॉडल्स ऑफ पी आर ऑल्सो मॉडल्स ऑफ क्यू। दैट मीन्स अगर पी का कोई मॉडल है, पी की कोई ट्रूथ वैल्यू है, तो वो क्यू की भी ट्रूथ वैल्यू होगी। नाउ हेयर आर द ट्रूथ वैल्यूज ऑफ वेरियस कनेक्टिव्स विच वी हैव यूज। हमने कनेक्टिव्स डिस्कस किए थे लाइक कंजंक्शन, डिसजंक्शन, इम्प्लीकेशन, बाय कंडीशनल। तो उनकी यहाँ पर हमने ट्रूथ वैल्यूज को शो किया है। लाइक द फर्स्ट वन इज एंड, एंड को हम बोलते हैं कंजंक्शन। सो यहाँ पर हमने दो कनेक्टिव्स, दो वेरिएबल्स हमने यहाँ पर लिए हैं, दो स्टेटमेंट्स हमने यहाँ पर लिए हैं, पी एंड क्यू। हमने यहाँ पे यूज़ किया, इसकी ट्रूथ वैल्यूज़ को डिफाइन किया, पी की ट्रू ट्रू एंड फॉल्स फॉल्स। सिमिलरली क्यू की हो सकती हैं ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। अब हमने यहाँ पे एंड ऑपरेशन परफॉर्म किया, एंड ऑपरेशन शो करता है मल्टीप्लिकेशन। सो द हेयर द आउटपुट इज, यहाँ पर जो आउटपुट होगा वो तभी ट्रू होगा जब दोनों इनपुट ट्रू होंगे। सो इन द फर्स्ट केस एज यू कैन सी हेयर व्हेन ट्रू पी इज ट्रू एंड क्यू इज ट्रू द आउटपुट इज ट्रू, अदरवाइज इन ऑल कंडीशंस द आउटपुट इज फॉल्स। Similarly, for the OR operation, we have input values true, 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 false, false, true and false, false. अब इसका अगर हम OR operation perform करेंगे, disjunction perform करेंगे, तो हमें true तभी मिलेगा जब एक भी condition, एक भी input true होगा. That means, at least one input true होना चाहिए for the true output. इसमें condition तभी false होगी जब दोनों inputs हमारे false होंगे. So, the output here is true, true, true and false. सिमिलरली फॉर द कंडीशनल स्टेटमेंट, कंडीशनल को हम बोलते हैं इफ देन स्टेटमेंट। तो यहाँ पर जो हमारा आउटपुट है
एज यू कैन सी हियर पी कंडीशनल क्यू, इसमें जो आउटपुट कॉलम है इसमें तभी ट्रू आएगा, इसमें तभी फॉल्स होता है जब फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो और सेकंड कंडीशन फॉल्स हो. लाइक इन द सेकंड केस यू कैन सी पी इज ट्रू एंड क्यू इज फॉल्स, देन ओनली द आउटपुट इज फॉल्स, अदरवाइज द आउटपुट इज ट्रू. इसमें तभी आउटपुट फॉल्स होगा जब पहला ट्रू होगा और दूसरा फॉल्स होगा, अदरवाइज क्या होगा, हमारा जो आउटपुट होगा वो ट्रू आएगा. सिमिलरली द नेक्स्ट वन इज नॉट. नॉट में क्या है, अगर पी की वैल्यू ट्रू है तो नेगेशन पी की वैल्यू फॉल्स होगी, सिमिलरली अगर पी की वैल्यू फॉल्स है तो नेगेशन पी की वैल्यू ट्रू होगी. नाउ हे इज अ नॉर्मल रिप्रेजेंटेशन फॉर द फाइव लॉजिकल कनेक्टिव्स. हमने क्या किया, यहाँ पर P और Q स्टेटमेंट्स लिए, P का हमने नेगेशन P फाइंड किया, देन आफ्टर दैट वी हैव P कंजंक्शन Q, देन P डिसजंक्शन Q, P कंडीशनल Q एंड P बाई कंडीशनल Q. तो यहाँ पर हमने पांचों हमारे जो कनेक्टिव्स हैं उनको रिप्रेजेंट किया है. सो एज यू कैन सी हेयर फॉर द फर्स्ट पार्ट दैट इज फॉर नेगेशन P, जब हमने नेगेशन P फाइंड किया तो हमने देखा जो P की वैल्यूज हैं वो हैं फॉल्स फॉल्स ट्रू ट्रू, तो उसका जस्ट रिवर्स किया हमने, नेगेट कर दिया तो हमें मिला ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स. सिमिलरली हमने जब पी कंजंक्शन क्यू ऑपरेशन परफॉर्म किया इन द फोर्थ कॉलम, फोर्थ कॉलम में क्या हुआ, जब हमने पी कंजंक्शन क्यू परफॉर्म किया तो कंजंक्शन में हमें पता है कि जो हमारी वैल्यू है वो तभी ट्रू आती है जब दोनों इनपुट्स ट्रू होंगे, तो हमारे जो फोर्थ केस है उसमें दोनों ट्रू हैं तभी ट्रू आया, बाकी सभी केसेज में आउटपुट फॉल्स है. सिमिलरली पी डिसजंक्शन क्यू में हमें तब ही फॉल्स मिलता है जब दोनों इनपुट फॉल्स होते हैं, अदरवाइज हमें ट्रू मिलता है. सो इन द फर्स्ट केस वी हैव पी एंड क्यू बोथ आर फॉल्स हेयर, सो वी हैव गॉट द पी डिसजंक्शन क्यू में फर्स्ट जो हमारा आउटपुट है वो फॉल्स आया, बाकी सारी कंडीशंस ट्रू आई. सिमिलरली फॉर पी कंडीशनल क्यू में अगर पी की वैल्यू ट्रू है और Q की वैल्यू फॉल्स है तभी फॉल्स आता है, अदरवाइज ट्रू आता है. सो फॉर द थर्ड कंडीशन वी हैव फॉल्स एंड इन रेस्ट ऑफ द कंडीशंस वी हैव ट्रू. एंड एट लास्ट वी हैव पी बाई कंडीशनल क्यू. पी बाई कंडीशनल क्यू में हम कंडीशन तभी इसमें सेटिस्फाई होती है, कंडीशन तभी ट्रू होती है जब दोनों इनपुट्स सेम होंगे. दैट मीन्स या तो फॉल्स फॉल्स होना चाहिए या ट्रू ट्रू होना चाहिए, तभी हमारा जो आउटपुट है वो ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स आएगा. So this is how we have represented the five logical connectives. Now let us discuss the models of complex sentences. Models means जो हम graphical way में अगर represent करना चाहें, Venn diagram के through इसे represent करना चाहें हमारे connectives को, तो कैसे represent कर सकते हैं. Like P disjunction Q, जो हमारा disjunction है वो multiplication operation, plus operation यानी OR operation को show करता है, तो इसलिए हमारे P और Q के सभी elements को हम इसमें कलेक्ट करेंगे. सो हमने पी और क्यू को शेड किया है. सिमिलरली पी कंजंक्शन क्यू की अगर हम बात करें तो इट शोज द मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन, दैट मीन्स द इंटरसेक्शन. इंटरसेक्शन में क्या होता है, जो हमारे कॉमन एलिमेंट्स हैं उन्हीं को हम यहाँ पर शो करते हैं, इसलिए हमारा जो कॉमन रीजन है उसको हमने शेड किया है. सिमिलरली पी कंडीशनल क्यू, इट शोज दैट ऑल द एलिमेंट्स विच आर नॉट इन पी, ऐसे एलिमेंट्स जो सिर्फ पी में नहीं है, विच आर अलोन नॉट इन पी, जो एलिमेंट्स कॉमन हैं पी और क्यू में उसको भी हम इसमें इंक्लूड करेंगे, जो क्यू में हैं उनको भी इंक्लूड करेंगे, और जो पी में नहीं है उन सभी को इंक्लूड करेंगे. सो इसीलिए हमने यहाँ पे सिर्फ ऐसे एलिमेंट्स जो पी के अंदर हैं उनको शेड नहीं किया, बाकी सभी रीजन को शेड किया है. नाउ फॉर द पी बाई कंडीशनल क्यू, पी बाई कंडीशनल क्यू में हम क्या करते हैं, सिर्फ उस पोर्शन को शेड करते हैं जो कि दोनों में कॉमन है और जो दोनों में कॉमन नहीं है, दैट मीन्स पी इंटरसेक्शन क्यू एंड द रेस्ट ऑफ द एलिमेंट्स. नाउ लेट अस डिस्कस द इन्फ्रेंस रूल्स. सो लॉजिकल इन्फ्रेंस इज यूज्ड टू क्रिएट न्यू सेंटेंसेस दैट लॉजिकली फॉलो फ्रॉम अ गिवन सेट ऑफ प्रेडिकेट कैलकुलस सेंटेंस. लॉजिकल इन्फ्रेंस क्या होता है, लॉजिकल इन्फ्रेंस ऐसी स्टेटमेंट्स होती हैं, ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जो कि दूसरी स्टेटमेंट्स के हेल्प से क्रिएट किए जाते हैं. सो एन इन्फ्रेंस रूल इज साउंड इफ एवरी सेंटेंस एक्स प्रोड्यूस्ड बाय एन इन्फ्रेंस रूल ऑपरेटिंग ऑन ए के बी लॉजिकली फॉलोज फ्रॉम द के बी. मीन्स कोई भी इन्फ्रेंस रूल तभी साउंड होता है जब वो एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट है या सेंटेंस है एक्स, उससे हमने क्रिएट किया हो,
जो कि ऑपरेट करेगा के बी पर और फॉलो करेगा लॉजिकली के बी को ही। सो इस टाइप के जो सेंटेंसेज होते हैं वो साउंड इन्फ्रेंसेज होते हैं। देन द नेक्स्ट पॉइंट इज एन इन्फ्रेंस रूल इज कंप्लीट इफ इट इज एबल टू प्रोड्यूस एवरी एक्सप्रेशन दैट लॉजिकली फॉलोज फ्रॉम द के बी। कोई भी इन्फ्रेंस रूल तभी कंप्लीट होता है जब उसमें सारे एक्सप्रेशंस इन्वॉल्व हों, जो हमने कनेक्टिव्स यूज किए हैं वो इन्वॉल्व हों, तभी वो कंप्लीट होता है। नाउ साउंड रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। सो हेयर आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ साउंड रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। लाइक अ रूल इज साउंड इफ इट्स कंक्लूजन इज ट्रू व्हेन एवर द प्रीमाइस इज ट्रू। किसी भी इन्फ्रेंस में दो पार्ट्स होते हैं, प्रीमाइस और कंक्लूजन। प्रीमाइंस मीन्स जो हमारी कंडीशन है और कंक्लूजन मीन्स जो हमारा रिजल्ट है। सो अ रूल इज साउंड इफ इफ इट्स कंक्लूजन इज ट्रू व्हेन एवर द प्रीमाइस इज ट्रू। अगर प्रीमाइस ट्रू है तो हमारा कंक्लूजन भी ट्रू आएगा और इस टाइप की जो हमारी कंडीशंस हैं वो साउंड कहलाती हैं। देन ईच कैन बी शोन टू बी साउंड। अब यहाँ पर जो हमारी कंडीशंस हैं उनको हम कह सकते हैं कि वो साउंड हैं यूजिंग डिफरेंट डिफरेंट नोटेशंस। नाउ द नेक्स्ट थिंग हियर इज साउंड रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। जो हमारे साउंड रूल्स हैं इन्फ्रेंस के वो हमने यहाँ पर शो किए हैं विद द हेल्प ऑफ ट्रुथ टेबल। लाइक फर्स्ट कॉलम शोज द रूल्स देन प्रीमाइस एंड देन द कॉन्क्लूजन। सो फर्स्ट वन इज मॉड्यूस पोनेंस। सो इट हैज टू प्रीमाइसेस ए एंड ए कंडीशनल बी। अब इससे हमें क्या कंक्लूजन मिलेगा? बी। दैट मीन्स अगर ए और बी की कंडीशन ये सेटिस्फाई होती हैं, ए ठीक है तभी हमें बी मिलेगा, अदरवाइज वी आर नॉट गोइंग टू गेट दैट। देन कम्स द एंड इंट्रोडक्शन। सो एंड इंट्रोडक्शन मीन्स द कंजंक्शन ऑपरेशन। ए कॉमा बी हमने प्रीमाइस है तो इसका कंक्लूजन क्या होगा? एंड ऑपरेशन हम यहाँ पर शो करेंगे, वी आर गोइंग टू गेट ए कंजंक्शन बी। देन एंड एलिमिनेशन। एंड एलिमिनेशन मीन्स हम यहाँ पर एंड ऑपरेशन का यूज़ करेंगे और हमारे जो सेकंड एलिमेंट है उसको हम यहाँ पर एलिमिनेट करेंगे। सो इन द कंक्लूजन पार्ट वी हैव गॉट ए। सिमिलरली द डबल नेगेशन। दैट मीन्स अगर किसी एलिमेंट का हम डबल नेगेशन करते हैं, दैट इज नेगेशन नेगेशन ए, तो हमें क्या मिलेगा? फिर से ए मिलेगा। देन कम्स द यूनिट रिजोल्यूशन। इसमें क्या है? अगर हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं ए डिसजंक्शन बी एंड देन नेगेशन बी, तो हमारा जो आउटपुट मिलेगा वो क्या मिलेगा? ए। अब इससे हमें रेजोल्यूशन क्या मिलता है? हमारा जो मेन आउटपुट है वो है ए डिसजंक्शन बी देन नेगेशन बी डिसजंक्शन सी। तो हमारा क्या आउटपुट होगा? ए डिसजंक्शन सी, क्योंकि इसमें बी और नेगेशन बी हमारे कैंसिल आउट हो जाएंगे। नाउ लेट अस डिस्कस द प्रूविंग थिंग्स। सो अ प्रूफ इज अ सीक्वेंस ऑफ सेंटेंसेस वेयर ईच सेंटेंस इज आइदर अ प्रीमाइस और अ सेंटेंस डिराइव्ड फ्रॉम अर्लियर सेंटेंसेस इन द प्रूफ बाय वन ऑफ द रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। इसमें प्रूफ क्या होता है? प्रूफ एक सीक्वेंस होता है सेंटेंसेस का, जहां पर कि हर एक जो सेंटेंस है वो या तो प्रीमाइस होगा या हमारा कंक्लूजन होगा। हेयर द लास्ट सेंटेंसेस इज द थ्योरम दैट वी वॉन्ट टू प्रूव। यहाँ पे जो लास्ट सेंटेंस होता है वो इक्वेशन होती है, वो सेंटेंस होता है जिसको हमें प्रूव करना है। नाउ द नेक्स्ट थिंग हेयर इज प्रूविंग थिंग्स दैट इज एग्जाम्पल फॉर द वेदर प्रॉब्लम। यहाँ पर एक वेदर प्रॉब्लम है उसका एग्जाम्पल है। लाइक फर्स्ट वन इज ह्यूमिड। यहाँ पर प्रीमाइस क्या है? इट इज ह्यूमिड। देन सेकेंड कंडीशन इज ह्यूमिड टू हॉट, दैट इज ह्यूमिड इम्प्लाइज हॉट। यहाँ पर प्रीमाइस क्या है? इफ इट इज ह्यूमिड देन इट इज हॉट। अगर ह्यूमिड होगा तो हॉट होगा। सिमिलरली द थर्ड कंडीशन इज हॉट। सो यहाँ पर मॉड्यूलो ऑपरेशन को हम शो कर रहे हैं, दैट मीन्स मॉड्यूस पोनेंट्स। यहाँ पर वन और टू कंडीशन को हमने कॉम्बाइन किया, सो विल गेट इट इज हॉट। देन द फोर्थ वन इज हॉट कंजंक्शन ह्यूमिड इम्प्लाइज रेन। तो यहाँ पर प्रीमाइस क्या आएगा हमारे पास? इफ इट इज हॉट एंड ह्यूमिड इट इज रेनिंग। दैट मीन्स अगर हॉट एंड ह्यूमिड होगा देन ओनली इट इज गोइंग टू रेन। सिमिलरली द फिफ्थ कंडीशन इज हॉट कंजंक्शन ह्यूमिड, देन वी आर गोइंग टू गेट एंड ऑपरेशन हियर। सो इट विल बी इट इज हॉट एंड ह्यूमिड। एंड इन द नेक्स्ट पार्ट दैट इज रेन। सो यहाँ पर मॉड्यूलस पोनेंस ऑपरेशन परफॉर्म किया, सो इट इज जस्ट वी आर गोइंग टू राइट इट इज रेनिंग। नाउ लेट अस डिस्कस द हॉर्न सेंटेंसेज। सो अ हॉर्न सेंटेंस और अ हॉर्न क्लॉज हैज द फॉर्म पी वन कंजंक्शन पी टू कंजंक्शन पी थ्री अप टू पी एन कंडीशनल क्यू।
इस टाइप की जो भी फॉर्म होगी उसको हम क्या बोलते हैं, हॉर्न सेंटेंस। और अगर हम दूसरे वे में इसको रिप्रेजेंट करें तो हम कह सकते हैं नेगेशन पी वन डिसजंक्शन नेगेशन पी टू डिसजंक्शन नेगेशन पी थ्री अप टू सो ऑन पी एन देन डिसजंक्शन क्यू। इस टाइप की जो इक्वेशन होगी उसको हम क्या बोल सकते हैं, हॉर्न सेंटेंसेस। हेयर पीज एंड क्यूज आर नॉन नेगेटिव एटम्स। यहाँ पर पी और क्यू क्या है, नॉन नेगेटिव एटम्स हैं, दैट मीन्स पी और क्यू को हमने यहाँ पर नेगेट नहीं करना है। देन टू गेट अ प्रूफ फॉर हॉर्न सेंटेंसेज अप्लाई मॉड्यूस पोनेंस रिपीटेडली अंटिल नथिंग कैन बी डन। अब यहाँ पर अगर हमें प्रूफ करना है हॉर्न सेंटेंसेज को तो हमें क्या करना होता है, मॉड्यूस पोनेंस ऑपरेशन रिपीटेडली हम यूज़ करते हैं जब तक कि हम उसमें कोई और ऑपरेशन परफॉर्म ना कर सकें, उसे आगे सॉल्व ना कर सकें। सो वी विल यूज़ दी हॉर्न क्लॉज फॉर्म लेटर। अब यहाँ पर जो हमारी हॉर्न क्लॉज फॉर्म्स हैं उनको हम आगे बाद में डिस्कस करेंगे इन द फ्यूचर सेशंस। नाउ टू इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ इन्फ्रेंस। बेसिकली हेयर वी आर गोइंग टू डिस्कस सम मेन प्रॉपर्टीज ऑफ द इन्फ्रेंस। लाइक यू कैन सी हेयर द फर्स्ट वन इज साउंडनेस। साउंडनेस में क्या है, इफ के बी देन के बी इक्वल्स टू क्यू, दैट मीन्स इफ क्यू इज ड्राइव फ्रॉम अ सेट ऑफ सेंटेंसेज के बी। अगर क्यू हमारे पास एक स्टेटमेंट है जो कि हमने ड्राइव किया है के बी सेंटेंसेज से यूजिंग अ गिवन सेट ऑफ रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस देन क्यू इज इंटरटेल्ड बाई के बी। तो क्या होगा, क्यू किसके थ्रू जनरेट होगा, के बी के थ्रू। नाउ हैंस इन्फ्रेंस प्रोड्यूसेस ओनली रियल इंटेलमेंट्स और एनी सेंटेंसेज दैट फॉलोज डिडक्टिवली फ्रॉम द प्रमाइसेज इज वैलिड। कोई भी इन्फ्रेंस जो हम जनरेट करेंगे जो हमारे रियल वैल्यू से जनरेट होगा वो क्या होगा, एक वैलिड प्रीमाइस होगा। नाउ द नेक्स्ट प्रॉपर्टी हेयर इज कंप्लीटनेस। सो कंप्लीटनेस मीन्स इफ क्यू इज इंटेल्ड इंटेल्ड बाय ए सेट ऑफ सेंटेंसेज के बी देन क्यू कैन बी ड्राइव फ्रॉम के बी यूजिंग द रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। दैट मीन्स जो हमारा क्यू है अगर हम उसे इंटेल कर सकते हैं के बी सेंटेंसेज से तो क्या होगा, जो हमारा क्यू है वो हम ड्राइव कर सकते हैं के बी से यूजिंग रूल्स ऑफ इन्फ्रेंस। दैट मीन्स वो कंप्लीट होगा, उसे हम रूल्स से ड्राइव कर सकते हैं ईजिली। हैंस इन्फ्रेंस प्रोड्यूसेस ऑल इंटेलमेंट्स और ऑल वैलिड सेंटेंसेज कैन बी प्रूव्ड फ्रॉम दी प्रीमाइसेस। नाउ एट द एंड ऑफ दिस सेशन हेयर इज एन एक्सरसाइज फॉर यू, यू कैन ट्राई आउट दीज क्वेश्चन फॉर योर सेल्फ। सो हेयर द फर्स्ट क्वेश्चन इज वॉट इज ए टोटोलॉजी एंड कॉन्ट्राडिक्शन। देन द सेकेंड क्वेश्चन इज वॉट आर इन्फ्रेंस रूल्स। सो दिस इज द एंड ऑफ टूडेज सेशन। थैंक यू।